नमस्कार दोस्तों, शंकर इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आप सभी को मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम फिर आपके सामने आए हैं सम सोनिक कंपनी का एम्पलीफायर डेक लेकर के, जो 150 वाट का है और इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूं। तो देखिए, इसमें एलईडी बल्ब शो हो रहा है आगे की, लेकिन इसकी कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है। तो देखिए, इसमें डेक में ऑन कर चुका हूँ और डिस्प्ले भी आगे की जल नहीं रहा है, इसमें लाइट भी नहीं आ रहा है और ना कोई ऑडियो आ रहा है और ना कोई डिस्प्ले पर लाइट आ रहा है। तो चलते हैं लेकर के इसके अंदर क्या हुआ है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो इस डेक को मैं पहले इसमें वोल्टेज चेक करूंगा, जो इस पर 30-55 जो ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं बैक साइड में। तो वहाँ पे मैं वोल्टेज चेक करूँगा कि वोल्टेज इस पर कितने आ रहा है। तो डिजिटल मल्टीमीटर को मैं डीसी रेंज पे सेट कर चुका हूँ। तो यहाँ पे देखिए 21 वोल्टेज आ रहा है। मतलब कि लाल पोल को मैं कलेक्टर पर रखा हूँ और काला पोल को मैं एमीटर और बेस पे चेक कर रहा हूँ। यहाँ पे 20-21 वोल्टेज ऐसे सब पे निकाल रहा है। देखिए, ये ट्रांजिस्टर वर्क कर रहा है, लेकिन इसमें सारी आवाज़ बंद हो चुका है। इसमें जो भी आवाज़ आना चाहिए, इसमें कोई आवाज़ नहीं आ रहा है और ना ही डिस्प्ले पर कोई लाइट आ रहा है। अब मैं डिजिटल मल्टीमीटर के जो काले पोल है, तो कैपेसिटर के मैं ग्राउंड में लगा रहा हूँ और जो इसका लाल पोल है डिजिटल मल्टीमीटर का, तो इससे मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ कि इस पर वोल्टेज कितना आ रहा है। तो ये डायोड पर भी वोल्टेज चेक कर रहा हूँ, 20 वोल्टेज आ रहा है। और 30-55 ट्रांजिस्टर पे भी चेक कर रहा था, वहाँ पे भी वोल्टेज 20 ही वोल्टेज निकाल रहा था। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक डायोड लगा हुआ है जीनर। तो यहाँ पे मुझे एक समस्या दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे वोल्टेज मुझे नहीं दिखाई दे रहा सही से। और जो 7805 ट्रांजिस्टर लगा होता है, उस पर 12 वोल्टेज मिलना चाहिए, जो कि यहाँ पे नहीं मिल रहा है। फिर से मैं चेक करके दिखा रहा हूँ आपको। तो एक पोल को मैं ग्राउंड लगा दिया हूँ और लाल पोल को मैं 12 वोल्ट चेक कर रहा हूँ कि यहाँ पे 12 वोल्टेज मुझे मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे कोई वोल्टेज शो नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे 12 वोल्ट चाहे 16 वोल्टेज चाहे 20 वोल्टेज मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे 0 बता रहा है। अब मैं डिजिटल मल्टीमीटर को सीधे डायोड रेंज पे सेट कर चुका हूँ और देखिए, डायोड का सिरा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और इसको मैं चेक करूँगा, जो यहाँ पे जीनर लगा हुआ है, जो यहाँ से ही वोल्टेज निकल के वहाँ पे जाता है 7805 पे। तो यहाँ देखिए शॉर्ट बता रहा है और यहीं से कनेक्शन होकर के सीधे ड्राइवर ट्रांजिस्टर पे जाता है, जो कि यहाँ पे बिल्कुल शॉर्ट कर चुका है यहाँ वोल्टेज। तो देखिए, यहाँ पे मैं फिर से आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे शॉर्ट बता रहा है। तो यहाँ पे कोई शॉर्ट नहीं बताना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट बता रहा है। तो पोल में घुमा कर चेक कर रहा हूँ मीटर का, तो मुझे शॉर्ट दिखाई दे रहा है। तो इसको मैं कट कर दे रहा हूँ एक टांग को। तो मैं इसको फिर से चेक कर रहा हूँ ताकि मालूम सही से हो जाए कि क्या ये सही शॉर्ट है कि नहीं शॉर्ट है। तो फिर से मैं चेक कर रहा हूँ इसको। तो यहाँ पे मुझे बिल्कुल क्लियर मालूम हो चुका है, ये शॉर्ट हो चुका है। देखिए, दोनों ओर से ये कोई कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। तो मैं इसे ओपन करूँगा। तो मैं निकालने से पहले पुराने वालों को, नए वालों को मैं चेक कर रहा हूँ कि इसका कंटिन्यूटी कितना बता रहा है। तो ये उल्टा नहीं चलेगा, सिर्फ ये सीधा चलेगा। तो देखिए, यहाँ पे कंटिन्यूटी सही बता रहा है 718-19, उल्टा नहीं चलेगा ये। तो सीधे मैं इसको अब निकालूंगा और लगाऊंगा दूसरा। तब तक मेरे वीडियो में बने रहिए।
मैं इस जिनर को निकाल रहा हूँ और इसके बाद मैं निकाल कर दूसरा लगाऊंगा। दोस्तों क्या होता है कि जिनर जब शॉर्ट होता है तो सारे आउटपुट का आवाज़ को और जो आगे जो डिस्प्ले लगा हुआ है मेमोरी कार्ड वाला सारे वोल्टेज को ड्रॉप कर देता है। तो जिसके कारण ये बिल्कुल वोल्टेज लगता है कि इसमें वोल्टेज जा ही नहीं रहा है प्लेट में। और इसको पहले चेक करिए और इसको चेक करने के बाद ही आप लगाइए तो आपका बीमारी जो टेक में है वो सॉल्व हो जाएगा। तो उल्टा सीधा करके पहले चेक कर लीजिए कि हमें उल्टा तो नहीं लगाना है, सीधा ही लगाना है। लगाते समय आप बिल्कुल अच्छी तरह से ध्यान दीजिए कहीं उल्टा ना लग जाए, नहीं तो ये शॉर्ट हो जाएगा। और मैं इसको अभी लगा रहा हूँ। दोस्तों मैं इस जिनर को फिर से चेक करूँगा और जैसे मैं पहले स्टार्टिंग में चेक करूँगा तो पहले ही बीप की आवाज़ सुनाई देगा, तो देखिएगा। और बीप की आवाज़ सुनाई देने के बाद तुरंत ऑफ हो जाता है आवाज़ और इसके बाद तुरंत इस पर रीडिंग आने लगती है। तो समझिए ये सही है। तो इस डिजिटल मल्टीमीटर का कुछ हिसाब ही अलग है, क्योंकि जो मेरे पास पुराना वाला था उसका हिसाब अलग था और इसका हिसाब अलग है। तो पहले मैं इसको अब लगा लूँगा तब चेक कर रहा हूँ। तब तक मेरे वीडियो में बने रहिए। अब मैं जिनर को लगा चुका हूं। अब मैं डेक को ऑन करने जा रहा हूं। तो देखिए डिस्प्ले में लाइट आ चुका है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो ठीक है, मेरे वीडियो में बनने के लिए मैं आपको धन्यवाद करता हूँ और मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।